से आज भी आती है भगवान श्री कृष्ण के बांसुरी की आवाज। मथुरा से करीब 45 किलोमीटर दूर स्थित मांड क्षेत्र का बंसीवट एक ऐसा स्थान है जहाँ भगवान श्री कृष्ण अपनी गाय को चराने जाते थे। यहाँ स्थित वट वृक्ष आज भी श्री कृष्ण के मुरली की मधुर धुन सुनाई देती है। गाय को बुलाने के लिए वे एक पेड़ पर बैठकर बांसुरी बजाते थे। ये वृक्ष देखने में सामान्य वृक्षों की तरह ही है, लेकिन जब इस वृक्ष को कान लगाकर ध्यान से सुना जाता है इसमें से बांसुरी की आवाज सुनाई देती है। पेड़ पर बैठकर भगवान श्री कृष्ण बांसुरी बजाते थे, इसलिए इस पेड़ में दिव्य ऊर्जा उत्पन्न हुई है। इसी वजह से आज भी इस पेड़ से बांसुरी की मधुर तान सुनाई देती है। वट वृक्ष को कई बार मशीनों द्वारा भी जांच कराई गई। ऊर्जा मापक यंत्रों के अनुसार भी ये बात सामने आई है। वट वृक्ष में आज भी वो ऊर्जा है, के कारण आज भी इसमें से बांसुरी की आवाज आती है। तो भगवान श्री कृष्ण के लिए हमारे कमेंट सेक्शन में जय श्री कृष्ण लिखना ना भूले।